औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सैयदना करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है, प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला छींक को पसंद फरमाता है और जमाई को नापसंद फरमाता है। जब कोई शख्स छींके और अल्हम्दुलिल्लाह कहे तो हर मुसलमान जो उसको सुने वाजिब है उसको जवाब दे, यानी यरहमुकल्लाह कहे। और जमाई शैतान की तरफ से है, जहाँ तक मुमकिन हो इसको रोके। जब कोई शख्स हा की आवाज़ निकालता है तो उससे शैतान हंसता है। सही बुखारी जिल्द सोम हदीस नंबर 1162।